We're just going down the stairs to the boat. We're going for a boat ride in the infamous River Jhelum. There's plenty of water, mashallah. So it should be a nice steady ride. Inshallah, hopefully. जी जितना तुसा आप ठीक है जी तुसा चलो जी लाइफ बोट भी है जैकेट भी है फर्क की चलान भी दे फर्क साहब मेरे जो निके आंदे ना वो पायलट बनने ने थैंक यू वो चलाने ने निके आ उथों शौक हुंदा ना फिर शौक फिर बच्चा की उना तुस ओ इथे बैसन ना तुसा इधर अगे बैसो आओ चलो तुसा आ जाओ इथे तुसी बैठो ना पानी अच्छा लगे यार हां जी तुसा डर गए हो ना ना डरना नहीं यार मैं अभी ने मोटर लासन पर बाहर हो गया जरा आओ जा इथे लग जासी ना जा this is easier, you know. Hey, it's a nice cool breeze running through the air across the river. अच्छा जी अच्छा झेलम च बनिया जी ये डैम और एक किस्म का बन बनिया भी जे सैलाब जब आ जाए पानी ज़्यादा आ जाए तो झेलम की डिफेंस हो जाती है पानी तो सैलाब यानी शहर के अंदर नहीं आने लग ये साल ही होया बनिया या तो को पत्थर भी स्पैशल आए वन सरगोदे तो रोड भी फर्स्ट क्लास सिस्टम बनिया तो को जी ऊपर लाना नहीं अजय अच्छा अच्छा ये इस्तेमाल हो सी सर और एज अ रोड Oh, right, that's pretty good. That's yeah. Put grass to protect the soil. Soil की अच्छा खराब ना हुई हो yeah very very nice अच्छा ये तो शुरू We're going on that boat ride yeah we're going to be going boat ride ऊपर उन चले हैं ये अंकल in the boat yeah we'll do it in there as well अंकल राजा अख्तर साहब असा की प्रोटोकॉल दे रहे हैं माशाल्लाह thank you very much अच्छा ये शुरू होंदा जी ये दीवार कित्थों शुरू होंदी है अच्छा पुराना पुल झेलम शहर विच पुराना पुल है जेरा उत्थों शुरू होंदी जे जनाब ते तोर तक आंदी जे खराले तक अच्छा ते प्रोग्राम ने उस तो मजीद वधाने दा या उत्ते अच्छा इट्स एब्सोल्युटली ब्रिलियंट दिस आई लाइक इट बहुत मजबूती नाल बने है देखो जी फर्स्ट क्लास सेटिंग हुई है बिल्कुल मंगला डैम दे यार सेटिंग दसो ने की होई जी जी मिट्टी है जी रिवर्स साइड है मिट्टी इत्थे लाए ने अच्छा काल आना ने काल आसन चलो थोड़ी रोड़े ना भी मिट्टी विच यार चलो खूबसूरती भी थोड़ी हो जाती है but it's really impressive that really impressive माशाल्लाह ते ए पार सिविल रोड
ਇਹ ਮਕਾਨਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਸਿਵਲ ਰੋਡ ਹੈ ਤੇ ਬਿਲਾਲ ਟੋਨ ਹੈ ਮੋਰਲੈਸ ਬਿਲਾਲ ਟੋਨ ਹੀ ਆਖ ਲਓ ਜੀ ਅੱਜ ਸੋ ਇਹ ਤੋਰ ਤੱਕ ਜਾਂਦੀ ਜੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ